दोस्तों, मेरा न्यू ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है। अभी दोपहर के 3 बज चुका है। हम लोग आए हैं खड़गपुर। उधर लोग लोड करके उधर से आए थे, इधर से जा रहे हैं ईटा लोड करके। खड़गपुर से ईटा लोड करके आ रहे हैं। देखिए किस तरह लोड होता है। टाइम लगेगा। क्या घंटा में लोड होगा? बोलिए। टाइम लगभग तुम्हारा क्या घंटा? 3 साढ़े 3 घंटा लगবে। 3.5 घंटा लगभग।